Okay, so yesterday we have defined normal closure, and then we have seen normal closure of F over KR, any two normal closure of F over KR, F isomorphic to each other. So normal closure are unique as well. This is another corollary, and in fact I should say frequently used corollary throughout the course. So I mean, its statement should be in your mind at any time. It simply says that given a tower, of finite extensions, so let's say K contained in F contained in E. So all are it's a tower of finite extension. That means all are finite. E over F, F over K are finite extensions. So if E over K is a normal extension, E over K is a normal extension. That means E is normal extension over K. Then any K home from F to E that means आपके पास एक फील्ड होमोमॉर्फिज्म है F से E में which is fixing the elements of K. So K home from F to E can be extended to a K automorphism on E. Is that fine? Any field home leaving the elements of K fixed, so any field home from F to E can be extended to a K automorphism on E. Provided you have extension fi extension of a tower of finite extensions where E over K is normal extension. All right. So one thing I hope you know. I mean, you have already observed by now. Let me confirm. So K contained in F contained in E. This is normal. What can you say about this? Yes. Anyone? See, I mean, one of the characterization, equivalent characterization for normality is the extension field E should be a minimal splitting field of a some polynomial over K. Right? So E over K is normal, so E is a minimal splitting field of some polynomial, say Fx over K. And I told you that if E is minimal splitting field of Fx over K, then E will always be a minimal splitting field of the same polynomial over any intermediate field in between.
right? So E will be a minimal splitting field of fx over f2. So that means E over f is also normal. Is that fine? So normality of E over k will immediately gives you the normality of E over f. What about f over k? F over k may not be. F over k may not be. So, I mean, it's not, tough to see the example. For example, you can see q contained q2 to the power 1 by 3. Then 2 to the power 1 by 3 omega. Ye iske upar normal hai, you know. Ye iske upar normal hai. Same logic, because it is also minimal splitting field of the same polynomial. Ye normal nahi hai. Not normal. Because there is a polynomial x cube minus 2. Irreducible polynomial है, इसका एक रूट यहां पर है, बाकी रूट नहीं है. ठीक है, ऑल राइट एंड फाइन. ओके, सो लेट्स कम टू द प्रूफ नाउ. आई थिंक ये तो एक्सरसाइज ट्यूटर ने करा दिया होगा. इफ ई ओवर एफ इज नॉर्मल and f over k is normal, then e over k may not be normal. Can anyone confirm? Karaya nahi karaya tutor ne? No sir, abhi nahi karaya. Tutorial seat hai aapke paas? Ya nahi hai? Do you have the tutorial seat? Yes sir. Achha. So it is I think one of the exercise in the tutorial seat. So abhi tak nahi karaya, so don't worry, she will attend this problem. All right, so come back to the proof. So e over k is normal, so as e over k is the normal extension, so E is the minimal splitting field of some polynomial, let's say fx, and this is over k. All right. So naturally E will be the minimal splitting field of fx over f2. E is the minimal splitting field of fx over f2. All right. Now look at this statement. Any k home from f to e can be extended to a k automorphism on e. So that means you should have a k home from f to e. If you have any k home from f to e, you can extend that to k automorphism. That's what the result is. So assume you have a k home from f to e. Let's say phi from f to e be any k home. All right. So any field home 1-1 hota hai, you know. To put image phi to be f dash, let's call it f dash, which is image phi. And because any field home is 1-1, so image phi is isomorphic to
डोमेन डोमेन इज एफ। एक और बात है कि के इज सिटिंग इनसाइड एफ। कैन आई से दैट के इज सिटिंग इनसाइड एफ डैश टू? बिकॉज फाइव इज ए के होम, सो फाइव फिक्सेस द एलिमेंट्स ऑफ के। दैट मीन्स फाइव ऑफ ए इज ए फॉर ऑल ए इन के। तो के एलिमेंट तो इमेज पे है ही, इज दैट फाइन? यस सर, सो के इज सिटिंग इनसाइड एफ डैश टू, सो देन के कंटेन्ड इन एफ डैश, एफ डैश कंटेन्ड इन ई। सो यू हैव दिस, ऑल राइट। सो अगेन सेम लॉजिक, बिकॉज ई इज अ मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ऑफ एफ एक्स ओवर के, सो ई विल बी द मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ऑफ एफ एक्स ओवर एफ डैश टू, इज दैट फाइन? यस सर, सो दिस वुड मीन ई इज द मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ऑफ एफ एक्स ओवर एफ डैश ऑल्सो। सो नाउ आई वॉन्ट टू यूज द यूनिकनेस ऑफ मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड रिजल्ट, राइट? तो हो क्या रहा है, एफ आपके पास एक फील्ड है, आइसोमॉर्फिक फील्ड हो गया एफ डैश। एफ एक्स एफ के ऊपर पॉलिनोमियल है, इनफैक्ट इट के ऊपर है, बट बिकॉज के इज सिटिंग इनसाइड एफ, सो एफ एक्स एफ के ऊपर भी है। करस्पॉन्डिंग पॉलिनोमियल क्या रहेगा? बिकॉज ये जो आइसोमॉर्फिज्म है, इट डजेंट डू एनीथिंग विद द एलिमेंट्स ऑफ के, सो करस्पॉन्डिंग पॉलिनोमियल विल रिमेन सेम इन एफ डैश, राइट? नाउ ई इज अ मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ऑफ एफ एक्स ओवर एफ। E is a minimal splitting field of f x over f dash. तो ये जो isomorphism है, this can be extended to isomorphism from E to E by uniqueness of minimal splitting field. Is that fine? यस सर, सो बाय यूनिकनेस ऑफ मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड Phi can be extended to a K automorphism on E. E से E में मैप है, वन वन ऑन टू, सो ऑटोमॉर्फिज्म। सो दिस कंप्लीट्स द प्रूफ। वन मोर डेफिनेशन। सो एक्चुअली वी विल नॉट यूज दिस डेफिनेशन नाउ, बट बिकॉज इट इज गिवन इन द योर बुक, सो आई थिंक बेटर टू प्रेजेंट इट नाउ। लेकिन हाँ, इसको बाद में यूज करेंगे हम, इस डेफिनेशन को। विल कम बैक टू दिस डेफिनेशन लेटर। सो लेट्स ई ओवर के बी A normal extension. And alpha, beta, any two elements in E. Then alpha, beta are said to be conjugate to each other.
if there exists a k automorphism on E sending alpha to beta, if there exists a k automorphism on E sending alpha to beta. सो नेचुरली अगर अल्फा बीटा के कॉन्जुगेट है दैट मीन्स आपके पास एक के ऑटोमॉर्फिज्म है से फाई सच दैट फाई ऑफ अल्फा इज बीटा. तो बिकॉज ऑटोमॉर्फिज्म है तो इनवर्स में इन यू कैन टॉक अबाउट द इनवर्स. तो इनवर्स भी ऑटोमॉर्फिज्म है. सो दैट मीन्स फाई इनवर्स इज एन ऑटो इज ऑल्सो ए के ऑटोमॉर्फिज्म ऑन ई सेंडिंग बीटा टू अल्फा. सो अल्फा बीटा के कॉन्जुगेट है दैट मीन्स बीटा अल्फा के कॉन्जुगेट है. दैट इज वाई they are said to be conjugate to each other. So in fact we will see later that the elements are conjugate if and only if they have the same MMP. So they are the roots of the same irreducible polynomial. That's what we will see. Okay, so let me give you one more important definition. The field K is said to be algebraically closed. If every polynomial over K it splits completely in K. Any example of algebraically closed field? Yes. कोई फील्ड जानते हो जिसके पास ये प्रॉपर्टी हो? फील्ड ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर्स नेचुरली. तो अभी तक तो आप यही जानते हो कि इट इज द आई मीन इसके अलावा दूसरा आप जानते भी नहीं होगे. But very soon we will see that given any arbitrary field K, so that means arbitrary field, that means now we are in abstract setting. ठीक है? So means we don't know the elements of that field. The only thing we know that there are operations under which the elements of that fields elements of field satisfy certain properties under those operations. So starting from any arbitrary field we construct an algebraically closed field containing that field. That's what we will see. Okay, so first let's observe that if a field is algebraically closed field, it has to be infinite. So now infinite, I am talking in the sense of cardinality. क्योंकि field को बोल रहा हूँ ना infinite. Earlier we were saying finite extension. So when we are saying finite extension, so that means degree finite है. That means dimension finite है. तो extension finite है वो. Field finite नहीं है, right? When I'm saying field is finite, then I mean number of elements in that field is finite, right? So first let's observe that every algebraically closed field
is infinite. Suppose not. Then there exists a finite field K, which is algebraically closed. अ फाइनाइट फील्ड है तो दैट मीन्स कि नंबर ऑफ एलिमेंट्स के में फाइनाइट हैं, सो यू कैन अज्यूम दैट कि के में इतने ही एलिमेंट्स हैं 1 to n, इन्हीं में से एक 1 भी है, इन्हीं में से एक 0 भी है, सो दीज आर द एलिमेंट्स ऑफ के. ओके, व्हाट यू डू, कंसीडर द पॉलिनोमियल एफ एक्स टू बी 1 प्लस प्रोडक्ट ऑफ लीनियर फैक्टर्स एक्स माइनस ए आई, ए आईज आर कमिंग फ्रॉम के. तो ये पॉलिनोमियल क्या हो गया, 1 प्लस एक्स माइनस ए 1, एक्स माइनस ए 2, एक्स माइनस ए एन. तो ये जो डोंट बी कंफ्यूज, ये 1 भी जो एलिमेंट है वो इन्हीं में से है, ए 1 ए 2 ए एन में से ही. इज दैट फाइन? अगर कुछ कंफ्यूजन हो रहा है आपको तो एक्चुअली ये नोटेशन आपको कंफ्यूज कर सकता है. तो ऐसा करो, A1 को 1 ले सकते हो आप, नोट एन इश्यू, A1 इज 1. इज इट फाइन नाउ? कैन यू टेल मी इसके पॉलिनोमियल के कॉफिशियंट्स कहाँ पे जाएंगे, कहाँ देख पा रहे हो इसके कॉफिशियंट्स को? जल्दी बोलो. केएक्स हाँ, के में ही जाएंगे नेचुरली. ऑल दीज ए आईज आर इन के, तो इन सब का मल्टीप्लीकेशन एडिशन ये सब भी के अंदर ही है, सो इट्स ए पॉलिनोमियल ओवर के. दैट मीन्स दिस पॉलिनोमियल विल बिलोंग टू, दिस विल बी इन के एक्स. द पॉइंट इज, कैन इट हैव एनी रूट इन के? यस, कैन इट हैव एनी रूट इन के? बिकॉज इसको किसी भी के एलिमेंट पे एवेल्युएट करोगे, लेट्स से ए आई, इट विल बी 1. कैन नॉट बी 0. इज दैट फाइन? यस सर। तो दैट मीन्स के आपके पास एक पॉलिनोमियल है के ऊपर और इसका एक भी रूट के में नहीं है. फॉरगेट अबाउट ऑल द रूट्स. ठीक है, सो बट दिस कॉन्ट्राडिक्ट्स दैट के इज एल्जेब्रिकली क्लोज्ड फील्ड. अच्छे, ये आर्ग्यूमेंट अगर ये फाइनाइट पे तो चल गया, इनफाइनाइट पे कहाँ ब्रेक हो जाएगा? कैन यू टेल मी, मतलब फाइनाइटनेस की जरूरत क्यों पड़ रही है के फाइनाइट होने की? यस, इट्स क्वाइट ऑब्वियस. अगर के फाइनाइट हो गए, एलिमेंट्स
एआई कहाँ से आ रहा है, के से। के अगर इनफाइनाइट हो गया तो फिर ये पॉलिनोमियल ही नहीं रहेगा आपका। देन एफ एक्स विल नॉट बी ए पॉलिनोमियल, ठीक है, पावर सीरीज हो जाएगा फिर तो, ठीक है। सो दिस आर्ग्यूमेंट विल नॉट वर्क इफ के इज इनफाइनाइट फील्ड। ओके सो फाइन, लेट मी टेक यू बैक टू द मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड्स एंड यू नो व्हाट वी हैव सीन। फॉर एनी पॉलिनोमियल ओवर ए फील्ड के देयर एग्जिस्ट अ मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ऑफ द सेम पॉलिनोमियल ओवर के। एंड आई डोंट नो वेदर यू हैव ऑब्जर्व्ड और नॉट बाय नाउ, अगर मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड का डेफिनेशन देखोगे, सो नॉट ओनली डिपेंड्स ऑन द पॉलिनोमियल, इट डिपेंड्स ऑन द बेस फील्ड टू। इज दैट फाइन? इज दैट फाइन? द पॉइंट इज यस एक्स स्क्वायर प्लस वन, राइट। तो इसका जो मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड, अगर इस पॉलिनोमियल को क्यू के ऊपर कंसीडर कर रहे हो, तो मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड हो गया क्यू आई, राइट। इसी सेम पॉलिनोमियल को अगर आप क्यू रूट टू के ऊपर कंसीडर कर रहे हो, तो मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड हो जाएगा क्यू रूट टू एंड देन आई। तो ये जो मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड है, बेस फील्ड पे भी डिपेंड करता है, और पॉलिनोमियल पे तो नेचुरली डिपेंड करेगा, बिकॉज यू हैव टू एडजॉइन द रूट्स ऑफ दैट पॉलिनोमियल। यहाँ पे आई रूट था, एडजॉइन किया, तो पॉलिनोमियल पे तो डिपेंड कर ही रहा है, नेचुरली इट डिपेंड्स ऑन द बेस फील्ड टू। सो फार वी हैव सीन दैट गिवन ए पॉलिनोमियल ओवर ए फील्ड देयर एग्जिस्ट ए मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड। एंड नाउ लेट मी पोज अ क्वेश्चन, व्हाट हैपेंस व्हेन इंस्टेड ऑफ ए पॉलिनोमियल यू हैव ए फैमिली ऑफ पॉलिनोमियल्स। इंस्टेड ऑफ ए पॉलिनोमियल यू हैव ए फैमिली ऑफ पॉलिनोमियल्स ओवर द बेस फील्ड के। सो लेट्स से के बी ए फील्ड, एनी फील्ड, एंड दिस बी एनी सेट ऑफ पॉलिनोमियल्स ओवर के। सो अगेन द सेम क्वेश्चन, इज द मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड फॉर दिस फैमिली ऑफ पॉलिनोमियल्स ओवर के एग्जिस्ट, एंड इन केस इफ यस सो इज इट एग्जिस्ट यूनिकली। दैट्स द क्वेश्चन नंबर टू, राइट। सो एंड द आंसर इज नेचुरली यस। वी विल सी द कंप्लीट मैथमेटिकल प्रूफ ऑफ एग्जिस्टेंस एंड यूनिकनेस। बट आई मीन सपोज दिस फैमिली इज फाइनाइट, कैन यू गिव मी द मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड इमीडिएटली इफ दिस फैमिली इज फाइनाइट? सो फर्स्ट लेट मी राइट द क्वेश्चन। सो इज द मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड आई थिंक बेटर टू वी कैन, क्योंकि अभी तक हमने मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड पॉलिनोमियल्स का ही डिफाइन किया है, राइट। सो फैमिली का तो डिफाइन भी नहीं किया, तो बेटर टू डिफाइन द मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड फर्स्ट ऑफ अ फैमिली ऑफ पॉलिनोमियल्स। सो एन एक्सटेंशन ई ऑफ के इज कॉल्ड ए स्प्लिटिंग फील्ड।
splitting field of the family of polynomial, which we are denoting by tilted f. So it's called a splitting field of this f over k if every polynomial in the family splits completely in E. So when I'm saying splits completely, that means split into linear factors. And if E is minimal with this property, that means E mein to sare polynomials split kar rahe hain, but not in any proper subfield of E containing K, then it is called minimal splitting field of this family of polynomials. So if E is a minimal extension of K with this property, then E is called a minimal splitting field. Of this time family of polynomials. So that means what is happening? It's quite obvious that E is a minimal splitting field of tilted F over K. This is if and only if. So one thing, ke pehle to wo minimal splitting field hai, to pehle to wo splitting field hona chahiye. That means every polynomial splits in E completely. That's one thing. So if and only if each fx in the family splits completely in E. और दूसरो दैट मीन्स ये कंडीशन तो हो गया कि सो दैट के आई मीन स्प्लिटिंग फील्ड के लिए नाउ मिनिमलिटी चाहिए हम उसको. सो मिनिमलिटी मीन्स सो आई मीन स्मॉलेस्ट एक्सटेंशन ऑफ के विद दिस प्रॉपर्टी. सो दैट मीन्स दिस ई शुड बी जनरेटेड बाय ऑल द रूट्स ऑफ ऑल द पॉलिनोमियल्स ओवर एफ, राइट? सो दिस विल एंश्योर द मिनिमलिटी. ई इज generated by all the roots of all the members of the family. So generated by all the roots of all the members, but generated all the roots किसके ऊपर? Over K. ठीक है, तो एक condition तो ये splitting field होना चाहिए, ये दूसरी condition आपको दे रही है minimality. Is that fine? ठीक है, is the definition clear to you? Excuse me sir. हाँ बोलो. Sir, the family that we have defined, sir, tilted F. Sir, the element of this family would be like fx, comma gx, comma hx, or something like this only, na? Any family of polynomials, sir. So sir, what is the role of k then? But वो polynomials तो k के ऊपर ही है ना, coefficient तो k से ही आ रहे हैं ना? अच्छा, okay, okay sir. Coefficients तो k से ही आ रहे हैं ना?
Got it, sir. Yes, thank you. Okay. So I think now you know what do you mean by minimal splitting field of a family of polynomials over a field K. So now let me pose the question of existence and uniqueness about the same. कि सच ए मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड एग्जिस्ट भी करता है या नहीं. सो फर्स्ट आंसर द क्वेश्चन व्हेन दिस फैमिली इज फाइनाइट. सो सपोज के इसमें फाइनाइटली पॉलिनोमियल्स हैं. लेट्स से एफ वन एक्स मे बी एफ टू एक्स एफ एन एक्स. सो कैन यू आंसर द क्वेश्चन नाउ. And my hint is that when this family is finite, this finite case can be reduced to the existence of minimal splitting field of a polynomial. Means कि इस फैमिली का जो मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड होगा, बेसिकली वो जो मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड है, वो एक पॉलिनोमियल का होगा के ऊपर. तो कैन यू फाइंड सच ए पॉलिनोमियल. आर यू गेटिंग द क्वेश्चन. यस नो सर, देखो आपको मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड निकालना है इस फैमिली का. इस फैमिली में कितने पॉलिनोमियल्स हैं. एन पॉलिनोमियल्स हैं के ऊपर. ठीक है. यस सर, अब तो कैन यू फाइंड ए पॉलिनोमियल लेट्स से जी एक्स सच दैट द मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ऑफ जी एक्स ओवर के इज एग्जैक्टली सेम एज द मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ऑफ दिस फैमिली ओवर के. गॉट द क्वेश्चन नाउ. इन सारे पॉलीनोमियल की से मल्टीप्लाई कर दें। सारे पॉलिनोमियल्स का मल्टीप्लाई कर दो. बात खत्म. इट्स क्वाइट ऑब्वियस. सारे पॉलिनोमियल्स का मल्टीप्लाई कर दो. पुट जी एक्स टू बी क्योंकि फाइनाइट पॉलिनोमियल्स हैं तो इनका प्रोडक्ट भी एक पॉलिनोमियल ही हो गया. अगेन तो इसका जो मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड होगा वही इसका होगा फैमिली का. सो मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ऑफ जी एक्स ओवर के इज सेम एज द मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ऑफ दिस फैमिली ओवर के. तो दैट मीन्स कि अगर ये फैमिली फाइनाइट है तब तो फिर वो केस वी हैव ऑलरेडी एड्रेस्ड क्योंकि वो एक पॉलिनोमियल के केस पे रिड्यूस हो जाता है. तो एंड दैट फॉर ए पॉलिनोमियल फॉर ए गिवन पॉलिनोमियल ओवर के वी हैव ऑलरेडी सेटल्ड दैट मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड एक्सिस्ट यूनिकली. नाउ व्हाट हैपेंस विद द इनफाइनाइट व्हेन द फैमिली इज नॉट फाइनाइट. क्योंकि ये आर्ग्यूमेंट फिर इनफाइनाइट के लिए नहीं लगेगा क्योंकि प्रोडक्ट तो फिर पॉलिनोमियल नहीं रहेगा. राइट. So over and this family is infinite, as I told you, minimal splitting field exists for an infinite family too, and it exists uniquely. So before coming to that, let me give you a definition. And because the definition is related to this question which we are handling, right? So first, understand the definition. So let's say K be any field. So an extension E of K.
is said to be algebraic closure of K. Is said to be algebraic closure. Of K. If दो कंडीशन चाहिए आपको. नंबर वन, ये जो एक्सटेंशन है ये एल्जेब्राइक एक्सटेंशन होना चाहिए K के ऊपर. इज एल्जेब्राइक ओवर K. नंबर टू, ये एल्जेब्रिकली क्लोज्ड भी होना चाहिए. ई इज एल्जेब्रिकली क्लोज्ड. ठीक है, तो दैट मींस एक्सटेंशन इज एल्जेब्रिकली क्लोजर, एल्जेब्रिक क्लोजर ऑफ के इफ इट इज एल्जेब्रिक एंड एल्जेब्रिकली क्लोज्ड. तो एज यू हैव ऑब्जर्व्ड कि अगर मैं आपसे बोलूं कि भाई के के मुझे एल्जेब्राइक एक्सटेंशंस बता दो, या कम इन लेट्स से कि क्यू के एल्जेब्राइक एक्सटेंशंस बता दो, तो यू विल गिव मी इन्फिनिटली मैनी एग्जांपल्स, राइट. बट अभी मैं अगर आपको बोलूं कि भाई क्यू का आप इफ आई आस्क के आप मुझे एल्जेब्रिकली क्लोज्ड फील्ड का कोई एग्जांपल बता दो, तो आपको सी के अलावा और कुछ आपके माइंड में आएगा नहीं. ठीक है, एल्जेब्रिकली क्लोज्ड फील्ड के लिए दैट मींस कि ये बहुत ज्यादा स्ट्रांग कंडीशन हो गई, ये इज एल्जेब्रिकली क्लोज्ड. सो ये जो एल्जेब्रिक क्लोजर है, दिस यू कैन थॉट इट एज द मैक्सिमल एल्जेब्रिक एक्सटेंशन ऑफ के. आर यू गेटिंग द पॉइंट? एल्जेब्रिक क्लोजर ऑफ के यू कैन थॉट इट एज द लार्जेस्ट एल्जेब्रिक एक्सटेंशन ऑफ के. सो पहली बात तो ये है कि बिफोर कमिंग टू दिस, आई मीन यू नो कि सी एल्जेब्रिकली क्लोज्ड फील्ड है, राइट. कैन यू गिव मी एन एल्जेब्रिक एक्सटेंशन ऑफ सी? यस, कैन यू गिव मी एनी एल्जेब्रिक एक्सटेंशन ऑफ सी? मतलब सी को वो प्रॉपरली कंटेन करता हो और सी के ऊपर एल्जेब्राइक हो सकता है क्या? सपोज मान लो, अच्छा कोई ऐसा कोई एक्सटेंशन है भी, मान लो सपोज यू हैव, दैट मींस कि आपके पास एक एलिमेंट है ए जो, और मान लेते हैं उसको कुछ अल्फा बोल देते हैं, अल्फा के में है बट सी के बाहर है, और अल्फा एल्जेब्राइक है सी के ऊपर. एल्जेब्राइक है सी के ऊपर दैट मींस के सी के ऊपर एक नॉन ट्रिवियल पॉलिनोमियल सेटिस्फाई करता है, बट सी तो एल्जेब्रिकली क्लोज्ड है. तो अगर सी के ऊपर कोई पॉलिनोमियल है तो उसके सारे रूट सी के अंदर है, सी से बाहर है ही नहीं, तो अल्फा भी सी के अंदर ही जाएगा फिर तो. अगर अल्फा सी के ऊपर कोई पॉलिनोमियल सेटिस्फाई करता है तो फिर वो अल्फा को सी के अंदर ही जाना पड़ेगा. इज दैट फाइन? इज द आर्ग्यूमेंट ऑल राइट टू यू? सो दैट मीन्स के सी का तो कोई एल्जेब्रिक एक्सटेंशन पॉसिबल नहीं है. नो एल्जेब्रिक एक्सटेंशन ऑफ सी इज पॉसिबल. ठीक है,
तो वंस यू हैव दिस कंडीशन के एल्जेब्रिकली क्लोज्ड, तो ई के बाद फिर आपको कोई एल्जेब्रिक एक्सटेंशन मिलना भी नहीं है, ठीक है? और पहला कंडीशन बोलता है कि ये एल्जेब्रिक है के के ऊपर, सो दैट मींस दिस यू कैन थॉट इट एज द लार्जेस्ट एल्जेब्रिक एक्सटेंशन ऑफ के. इज दिस ऑल राइट? ठीक है. यस सर, और अगर इसको और आसान सिंपल डिस्क्रिप्शन चाहिए, अगर एल्जेब्रिक क्लोजर का लेमेन टर्म्स में चाहिए, तो थोड़ा सा नॉन मैथमेटिकल चाहिए, तो इट इज यू कैन थॉट इट एज द सेट ऑफ ऑल एल्जेब्रिक एलिमेंट्स ओवर के. ई यू कैन थॉट इट एज द सेट ऑफ ऑल एल्जेब्रिक एलिमेंट्स ओवर के. हालांकि ये मैथमेटिकली सेंस नहीं बना रहा है, ठीक है? बट एज आई टोल्ड यू कि जस्ट के आपको अगर मैम इसका थोड़ा सा आपको आइडिया चाहिए व्हाट एग्जैक्टली दिस एल्जेब्रिक क्लोजर इज, सो दिस ई यू कैन थॉट इट एज द सेट ऑफ ऑल एल्जेब्रिक एलिमेंट्स ओवर के. बिकॉज वन थिंग, कंडीशन वन बोलता है कि ई इज एल्जेब्राइक ओवर के, दैट मीन्स के एवरी एलिमेंट ऑफ ई इज एल्जेब्राइक ओवर के, राइट? और कंडीशन टू बोलता है कि ई के बाहर कोई एल्जेब्राइक मिलना भी नहीं है. इज दैट फाइन? यस. यस सर, सो दैट मीन्स दिस यू कैन थॉट इट एज द सेट ऑफ ऑल एल्जेब्रिक एलिमेंट्स ओवर के, राइट? सो नाउ कम बैक टू दैट क्वेश्चन. बेसिकली हाउ दिस एल्जेब्रिक क्लोजर इज रिलेटेड टू दिस प्रीवियस क्वेश्चन, बिकॉज वी वर टॉकिंग अबाउट द मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ऑफ अ फैमिली, ठीक है? तो बेसिकली हो क्या रहा है कि जो जो लार्जेस्ट एल्जेब्रिक एक्सटेंशन है, और दैट मींस द सेट ऑफ ऑल एल्जेब्रिक एलिमेंट्स ओवर के, दिस यू कैन थॉट इट एज द मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ऑफ फैमिली ऑफ ऑल पॉलिनोमियल्स ओवर के. इज दैट फाइन? यस. आर यू गेटिंग द पॉइंट और नॉट? भाई आपके पास लार्जेस्ट एल्जेब्रिक एक्सटेंशन है दैट ई, राइट? दैट मींस ई के एवरी एलिमेंट ऑफ ई इज एल्जेब्रिक, तो वो कोई पॉलिनोमियल तो सेटिस्फाई करते ही है के ऊपर, ठीक है? एंड द पॉइंट इज कि ई के बाहर कोई एल्जेब्रिक है भी नहीं, तो दैट मीन्स ई इज द स्मॉलेस्ट लार्जेस्ट विद दिस, तो दैट मीन्स दिस एल्जेब्रिक क्लोजर यू कैन थॉट इट एज द मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ऑफ द फैमिली ऑफ ऑल पॉलिनोमियल्स ओवर के. सो दिस वी विल एड्रेस दैट द मिनिमल वर्क, बिकॉज वंस वी एस्टैब्लिश दैट द मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ऑफ एनी फैमिली ऑफ पॉलिनोमियल्स ओवर के एग्जिस्ट, दिस विल नॉट ओनली एग्जिस्ट, एग्जिस्ट यूनिकली. सो वंस वी एस्टैब्लिश दिस फैक्ट, दिस विल इमीडिएटली सेटल्स द एग्जिस्टेंस ऑफ एल्जेब्रिक क्लोजर ऑफ के ऑफ एनी फील्ड. इज दैट फाइन? बिकॉज एल्जेब्रिक क्लोजर यू कैन थॉट इट एज द मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ऑफ द फैमिली ऑफ ऑल पॉलिनोमियल्स ओवर के, ठीक है? कुछ डाउट है? बिकॉज नाउ आई एम नॉट गोइंग टू स्टार्ट, टुमारो वी विल सी दैट दिस मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ऑफ अ फैमिली ऑफ पॉलिनोमियल्स, एनी फैमिली ऑफ पॉलिनोमियल्स,
exist over a field, and not only exist, any two minimal splitting field of the same family are isomorphic to each other, so exist uniquely. That's what we will see tomorrow. If you have anything from today's lecture, you can ask me now. Yes. Okay, so in case no question, I'm leaving now. We'll meet tomorrow at the same time.